रामगिरी महाराज यांच्या विरुद्ध जालनाच्या सदर बाजार पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल मुफ्ती शेख फैम शेख आजमा यांच्या तक्रारीवरून गुन्हा दाखल महंत रामगिरी महाराज यांनी मुस्लिम धर्मगुरू मोहम्मद पैगंबर यांच्याविषयी केला होता वादग्रस्त वक्तव्य मोहम्मद रामगिरी महाराज यांच्या विरुद्ध जालनाच्या सदर बाजार पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आलाय मुफ्ती शेख फैम शेख हजमा यांच्या तक्रारीवरून हा गुन्हा दाखल करण्यात आलाय मंत रामगिरी महाराज यांनी काही दिवसांपूर्वी मुस्लिम धर्मगुरु मोहम्मद पैगंबर यांच्याविषयी वादग्रस्त वक्तव्य केलं होतं त्यामुळे मुस्लिम धर्मियांच्या भावना दुखवल्या गेलेल्या होत्या त्यानंतर राज्यभरात मुस्लिम समाज बांधवांनी रामगिरी महाराज यांच्या त्या वादग्रस्त वक्तव्याचा निषेध केलेला होता त्याच पार्श्वभूमीवर आज जालन्याच्या सदर बाजार पोलीस ठाण्यात उमला इकराम व समस्त मुस्लिम बांधवाच्या तक्रारीवरून रामगिरी महाराज यांच्याविरुद्ध गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे दरम्यान रामगिरी महाराजांवर कठोर कारवाई करण्याची मागणी यावेळी मुफ्ती हमीम साहब अब्दुल हमीम साहब फारुख तुंडवाले शेख शकील सय्यद अझहर शेख वसीम यांनी यावेळी केलेली आहे मैं शेख़ फ़ीम शेख फहीम शेख हमजा सदर जमयातलमा नया जानना पिछले आठ दस दिनों से जो एक सुकोल नाम नहाद महाराज जिसने प्रोफिट मोहम्मद अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी और अपने अधर्मी होने का सबूत दिया था उसके खिलाफ आज सदर बाज़ार पुलिस स्टेशन में भारतीय नया संहिता दो सौ निन्यानवे तीन सौ दो तीन सौ तिरपन अब्लग दो तीन सौ छप्पन अब्लिक दो तीन सौ छप्पन अब्लग तीन के तहत जीरो से गुना दाखिल किया गया और अमन शांति के लिए और शहर जालना के तमाम मुसलमानों के मन को शांत करने के लिए ये कार्रवाई ज़रूरी थी जिसके चलते सदर बाजार पुलिस स्टेशन ने इस भावनाओं को महसूस किया और आज तेईस आठ दो हज़ार चौबीस जुमा के दिन ये कार्रवाई अंजाम पाई मुकम्मल हुई एफ़ आई आर फट गई और गुना रजिस्टर हुआ इस संदर्भ में क्या कहना चाहिए हम यही कहना चाहते हैं कि अभी तो हमने ये मांग की और भारत के कानून के तहत जो धाराएं उस पर लगनी चाहिए वो लगी हम आगे के लिए तो ये कहना चाहते हैं कि सभी धर्मों के धर्मगुरुओं के बारे में अगर कोई अशब्द इस्तेमाल करता है तो उसके लिए फांसी की सज़ा का कानून लागू होना चाहिए ताकि मुल्क में शांति बनी रहे और कोई किसी के धर्मगुरु के बारे में अशब्द बोलकर अपने अधर्मी होने का सबूत ना दे